Morning student, today we will start the chapter 3, that is the water as a resource or the water resources. You know, in this chapter we should have, before started this chapter I will give the introduction what will you should be study in this chapter. So now we have to be started. Before it we have to study two chapter of geography. First we study about the, that is the resources and development. Second we study about the natural vegetation and the wildlife resources, or the forest and the wildlife resources. Now in this chapter we will be study about what are the importance of water, what are the different steps for its reducing the level of the water, and how we can be conserve it. Just like I think all of you know very well, water, it is a renewable. We can get it again and again by the basically the by the three way. Firstly, evaporation. Just like you have to see when the sun shines, so that time the water from the water body, like the ocean, like the channels, like the that is the river, like that is the ponds or the well, that is evaporated. And when it evaporated, it moves up into the sky, and here it can be condensed, and then after when it touch with the cloud, again it fell on the earth as in a shape of the precipitation or in the way of the rainfall. तो इसलिए वाटर जो है वो रेन्यूएबल है. देयर शुड बी नो शॉर्टेज दैट इट कैन नॉट बी केम टू एन एंड, बट वी कैन बी गेट इट ओनली बाय द वे ऑफ द वाटर साइकिल. एंड वाटर जस्ट लाइक यू नो वेरी वेल, इट कैन बी यूज फॉर द डिफरेंट पर्पस. लाइक इट कैन बी यूज फॉर द डोमेस्टिक पर्पस. डोमेस्टिक पर्पस लाइक वी कैन से वॉशिंग, like cooking the food, like that is cleaning the house or the others, that is the household work. Similarly, it can also be used by the for the purpose of the agriculture, and not only for the agriculture, but it can also be used by the industrialist, and other thing, it can also be used by the others ways too. Ki water, which is one of the most precious need, ये हमें डिफरेंट पर्पस पे हम इसको क्या करते हैं, यूज करते हैं. बाथिंग में करेंगे, कुकिंग में करेंगे, ड्रिंकिंग में करेंगे, एग्रीकल्चर में करेंगे, इंडस्ट्रियलाइजेशन पे करेंगे, अर्बनाइजेशन के बेस पे भी हम इसको यूज करते हैं. अब वाटर जो है विच इज वन ऑफ द मोस्ट पर्शियस नीड, एंड यू नो विदाउट द वाटर no one can be exist, or the life cannot be exist on the earth. And just if we are talking about the total part of the earth, total part agar hum earth ki baat kare, to we can see, or just you also study in the previous classes, that more than the 71% of the total earth which come under the water. And that water, like we can say the oceans, like the seas, water channel, and that water, that is the salty water. But that water cannot be used for the purpose of the drinking. And beside this 71%, only the 29% land where the life, where the human being, animal, or the forest, everything that should be exist on the land. कि अगर हम टोटल अर्थ की बात करेंगे तो टोटल अर्थ में बेसिकली 71% जो हमारी पूरी अर्थ है ये वाटर है, एंड 29% जो क्या है वो लैंड है. अब इसलिए अर्थ पे इतना ज्यादा वाटर होने के बेस पे अर्थ को हम क्या बोलते हैं, दैट इज द ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं. और इसलिए हम इसको यूनिक प्लैनेट भी कहते हैं, क्योंकि लाइफ कैन बी पॉसिबल ओनली ऑन द अर्थ. जस्ट लाइक यू हैव टू सी द अदर प्लैनेट, अदर प्लैनेट में लाइफ जो है वो पॉसिबल नहीं है. लाइफ पॉसिबल के लिए हमें बेसिकली थ्री चीजें चाहिए, हमें लैंड चाहिए, हमें वाटर चाहिए, हमें एयर चाहिए. एंड ऑल दिस थिंग दैट शुड बी अवेलेबल ओनली इन द दैट इज द बायोस्फीयर, दैट इज द लैंड,
where we are living. And that's why the water, it is one of the most important need. Now the question arises, the water, from where do we get it? Hum pani kahan se lete hain? There are the different sources, from where do we get the water? Here again I give the example, we get the drinking water from the river, from the lake, from the ponds, or from the wells, or from the rain. And rain, which is also known as, or called by the name of the purest form of the water. क्योंकि जो पानी गिरता है उसको हम purest form बोलते हैं, जो rainfall होती है. ये तो sources हैं जिनसे हम rainfall का, जो भी जिससे हम water को assume करते हैं. अब water जो है वो it can be, अगर हम पूरे earth की बात करें तो अर्थ में जो वाटर बेसिकली हमें मिलता है, या तो वो ग्लेशियर से भी मिलता है, या हम कह सकते हैं बड़ी बड़ी रिवर्स वगैरह से भी मिलता है, तो इस पानी को हम डिफरेंट पर्पस पे भी यूज करते हैं. आई थिंक अर्लीस्ट टाइम में आपने सुना भी होगा, और ड्यूरिंग द अर्लीस्ट टाइम, और ड्यूरिंग द टाइम ऑफ द चंद्रगुप्ता, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ द हर्षवर्धन, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ द अशोका, that time almost all the ruler, they constructed the hydrological structure where they store the flooded water, and that water can be used when there will be no rain for the purpose of the agriculture. And again later on during the time in the Ashoka, that time a big tank, it was constructed in Kalinga, which is situated in Orissa. तो वहां के रूलर ने क्या किया था, वहां के कलिंगा के राजा ने, वहां पे उसने बहुत बड़ा एक टैंक बनाया था जहां पे वाटर स्टोर किया गया था. एंड दैट वाटर को कब यूज करते थे, जब रेनफॉल नहीं होती थी, फॉर द पर्पस ऑफ द ड्रिंकिंग और फॉर द एग्रीकल्चर बेस. इसी तरह 11th सेंचुरी में भोपाल लेक सेटअप हुई थी. उसके बाद यू स्टडी अबाउट दैट इज द इत्तुमिश रूल. इत्तुमिश जो था वो क्या था, स्लेव डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, और स्लेव डायनेस्टी की जो फाउंडेशन जो रखी थी वो रखी थी दैट इज द एबिक ने, कुतुबुद्दीन एबिक ने, जिसने कि कुतुब मीनार की कंस्ट्रक्शन को स्टार्ट किया था. और लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसकी डेथ हो गई थी, और उसकी डेथ के बाद जो कुतुब मीनार की जो कंस्ट्रक्शन थी पूरी मीनार को, किसने कंप्लीट किया था, उसके स्लेव ने, उसके डिसिपल ने, और उसके सरनेम ला दैट टाइम वाज द इत्तुमिश. इत्तुमिश ने भी क्या किया था, न्यू दिल्ली में होज कास में एक बहुत बड़ा टैंक कंस्ट्रक्ट किया था, जिस टैंक में क्या होता था, व्हेनेवर देयर विल बी द रेन, जब बारिश होती थी तो उस टैंक को फिल करते थे, और जब पानी नहीं होता था तो दैट टाइम दिस वाटर यूज फॉर द डिफरेंट पर्पस, फॉर द डोमेस्टिक और फॉर द एग्रीकल्चर वे. बट इन सम टाइम वी सी द लेवल ऑफ द वाटर, इफ वी हैव टू स्टडी लास्ट मोर देन द 20 to 30 ईयर्स बैक, वी सॉ दैट टाइम द वाटर लेवल इट वॉज डिक्रीजिंग. दिस टाइम इफ वी हैव टू सी, वाटर लेवल जो आज से 20-30 साल पहले था वो अब डिक्लाइन होता जा रहा है. वट आर द रीजन बिहाइंड इट, वट आर द मेन कॉजेज ऑफ द शॉर्टेज ऑफ द वाटर, दैट इज इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, डिफॉरेस्टेशन एंड एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द रिसोर्सेज इन ए ब्रूटली वे. एंड दैट्स वाई यू हैव टू सी स्पेशली इन स्टेट ऑफ द राजस्थान, वेयर यू हैव टू सी द वुमेन mostly especially in the time of the summer season, they cover the distance of more than the 10 to 15 mile per day to bring one or two matka of the water. So that's why we can see how the water, it is one of the most precious need. आपने ये भी सुना है कि area wise अगर इंडिया की हम बात करें तो biggest city कौन सी है इंडिया की, वो है राजस्थान. लेकिन अगर हम पॉपुलेशन की बात करें तो पॉपुलेटेड स्टेट कौन सी है, दैट इज द यूपी. राजस्थान जो एरिया वाइज इतनी बड़ी है, वहाँ पे पॉपुलेशन कम होने के कारण भी यही है कि दैट देयर इज ए लैक ऑफ द रेनफॉल. यहाँ पर 25 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल होती है, जिससे कि क्या होती है, यहाँ पर
रेनफॉल नहीं होगी, पानी नहीं होगा, सैंड जो है वो कैसी है, यहाँ की सॉइल सैंडी सॉइल है, सैलटी सॉइल है, एंड दैट सॉइल इज नॉट गुड फॉर द पर्पस ऑफ द एग्रीकल्चर। लेकिन कई जो ऐसे डेजर्ट एरिया होते हैं वहाँ पर क्या पाए जाते हैं, ओइसिस पाए जाते हैं। ओइसिस क्या होते हैं कि सपोज काफ़ी डेजर्ट एरिया है लेकिन ऑटोमेटिकली कुछ एरिया में से जमीन से ही ऑटोमेटिकली पानी आ रहा होता है, और जब वो पानी आता है तो लोग क्या करती हैं, सर्कुलर बेस पे उस ओइसिस के चारों ओर सेटल हो जाती हैं, और उस एरिया की जो लैंड होती है वो भी फर्टाइल होती है, एंड दैट वाटर दे यूज फॉर द डोमेस्टिक एंड एग्रीकल्चर पर्पस। अब जो वाटर है उसको हम देखते हैं कि ये तो हो गई राजस्थान की बात, शहरों में भी क्या हो गया है, मोस्टली इन दोज हु आर द बिग वी कैन से मेट्रोपोलिटिक सिटी लाइक इन दिल्ली, लाइक बॉम्बे, कोलकाता आर द कर्नाटका आर द अदर सिटी, यहाँ पर लोगों ने क्या किया है, दे सेटअप देयर ओन ट्यूबवेल सिस्टम, कि बड़े बड़े लोग जो होते हैं वो सोसाइटीज में रहते हैं तो अपनी सोसाइटी के वो अपने ही पंपिंग स्टेशन बनाते हैं, और उस पानी को वो काफ़ी मात्रा में क्या करते हैं, वेस्ट करते हैं, जिससे क्या हो रहा है कि जो वाटर लेवल है इट इज डिक्रीजिंग डे बाय डे। इसलिए दिस टाइम हमारी क्या ड्यूटी बनती है कि वी शुड सेव द वाटर नॉट ओनली फॉर अस बट फॉर द अदर्स पीपल टू। अब वाटर को सेव करने के लिए वी हैव टू कंस्ट्रक्ट द डैम। नाउ द क्वेश्चन अराइज, व्हाट इज द डैम? डैम इट इज जस्ट लाइक एज द एम्बैंकमेंट विच कैन बी बिल्ट इन द अक्रॉस ऑफ द रिवर। रिवर के अक्रॉस में हम क्या करते हैं, एक बेल्ट बना देते हैं जिसमें हम वाटर को क्या करते हैं, स्टोर करते हैं, एंड दैट वाटर कैन बी यूज फॉर द डिफरेंट पर्पस। अब ये जो वाटर को हम डिफरेंट पर्पस में यूज करते हैं, लाइक हम उसको फिशिंग के लिए यूज करते हैं, नेविगेशन के लिए यूज़ करते हैं, हम उसको एग्रीकल्चर में यूज़ करते हैं, हम उसको डोमेस्टिक पर्पस के लिए यूज़ करते हैं, और इसलिए हम इनको जो डिफरेंट वे पे यूज़ करते हैं हम इसको नाम क्या देते हैं, मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट। जो मल्टीपर्पस प्रोजेक्ट होते हैं उसमें जो वाटर स्टोर किया जाता है उसको हम डिफरेंट वे पे यूज़ करते हैं। एंड यू नो अवर फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू, he also proclaimed the dam as the temple of our country. क्यों? जो कि if you visit any temple, अगर जैसे आप भगवान के मंदिर जाते हो, here you have to see the different that is the different type of the goddess, their statues, their different ways they are presented in the temple. Same way जो multi-purpose project है वो भी क्या है, एक हम कह सकते हैं टेम्पल की तरह है, जो कहने को तो एक है लेकिन वो हमारे डिफरेंट पर्पस को यूज करता है। और इसके साथ साथ क्या होता है कि डैम जो होता है सिर्फ हम उससे इलेक्ट्रिसिटी, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी ही नहीं प्रोड्यूस करते हैं, उसको डिफरेंट बेस पे यूज करते हैं। अब डैम जो है वो भी ऑन द बेसिस ऑफ द मटेरियल, इसको भी हम थ्री पार्ट में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट होता है टिम्बर डैम। टिम्बर डैम यू कैन बी सी इन दैट इज सम एरिया लाइक द एरिया ऑफ आसाम आर द अदर्स हिली एरिया, हियर पीपल दे हैव टू कंस्ट्रक्ट द डैम विद द हेल्प ऑफ द वुड। वो क्या करती हैं, लकड़ी से एक पानी के फ्लो को कंट्रोल करते हैं, एंड दैट वाटर यूज फॉर द डिफरेंट पर्पस। ठीक है, सेकेंड आता है हमारा दैट इज दे तो हो गया टिम्बर डैम, सेकेंड आता है हमारा मटेरियल डैम। मटेरियल डैम होते हैं जो कि सीमेंट वगैरह से बनाए जाते हैं, जैसे यू कैन गिवन द नेम ऑफ द भाखड़ा नंगल, सरदार सरोवर, टहरी डैम, दैट कैन बी कम इन दिस कैटेगरी। अब इसके साथ साथ डैम जो होते हैं वो अकॉर्डिंग टू देयर साइज, साइज के बेस पे भी वो थ्री टाइप के होते हैं। मटेरियल बेस पे वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है टिम्बर डैम जो कि कई हिली एरियाज वगैरह में सेटअप करते हैं, पानी को स्टोर करते हैं एंड यूज दैट वाटर फॉर द अदर पर्पस, जो कि एक टेम्परेरी डैम भी होता है।
और सेकंड होता है हमारा मटेरियल डैम, जो कि मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट में आप उसको यूज करती हो, लाइक भाखड़ा नंगल तहरी, सरदार सरोवर, दीज आर कम इन दिस कैटेगरी। एंड ऑन द बेसिस ऑफ द साइज, साइज के बेस पे अगर हम बात करें तब भी हमने डैम को थ्री पार्ट में डिवाइड किया। फर्स्ट आ जाता है हमारा स्मॉल डैम, जो कि एक स्मॉल पर्पस में एक जगह रिवर के वाटर को फ्लो कर जो होता है उसको कंट्रोल करने के लिए होता है, कि ताकि फ्लड ना आए, फ्लड का पानी उसमें स्टोर हो जाए लेक की शेप में, और बाद में वो वाटर जो है वो दूसरे एरिया में प्रोवाइड करवाया जाए विद द हेल्प ऑफ कंस्ट्रक्टेड द कैनाल फॉर द पर्पस ऑफ द एग्रीकल्चर। इसी तरह सेकेंड आ जा भाई, फर्स्ट हो गया हमारा स्मॉल डैम, सेकेंड हो गया हमारा मीडियम साइज डैम, थर्ड होता है हमारा लार्ज डैम। लार्ज डैम को हम डिफरेंट बेस पे यूज करते हैं, जिसको हम मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट भी कहते हैं। एंड जस्ट लाइक यू नो कि जिस चीज़ से हमें बेनिफिट होते हैं उससे हमें लॉस भी होता है, इसी तरह जस्ट लाइक यू हैव टू सी द मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट, जिससे हमें बेनिफिट होते हैं उससे हमें कई लॉस भी होते हैं। उसके लॉस क्या क्या होते हैं, जस्ट यू हैव टू सी द कंस्ट्रक्शन ऑफ द मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट, इट इज़ नॉट ए इजी टास्क। ये काफ़ी इजी टास्क नहीं है, क्योंकि फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ इट ए लार्ज एरिया ऑफ द कल्टिवेटेड लैंड, फॉरेस्ट लैंड, एग्रीकल्चर लैंड दैट कुड बी समराइज्ड इन इट, जिससे क्या होता है थाउजेंड्स वर पीपल दोज हु बिकम द होमलेस। एंड यू नो इफ द नेटिव पीपल, लोकल पीपल लिविंग इन दैट पार्टिकुलर एरिया, इफ दे आर नॉट बेनिफिटेड देन हाउ इट कैन बी यूज फॉर द अदर्स पर्पस टू। सेकेंड थिंग क्या है कि इससे क्या होता है कि जो कई बार हमारे एक्यूटिक एनिमल है, प्लांट्स हैं, उनकी लाइफ भी जो होती है इससे काफ़ी इफेक्टेड होती है। और थर्ड एक क्या होता है कि इससे काफ़ी कॉस्टली होता है, ठीक है। तो ये सारे जो होते हैं डैम्स हमारे बेस पे काफ़ी इम्पोर्टेंट बेस है। अब नेक्स्ट हमारा क्या है कि डिफरेंट टाइप ऑफ द रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम। यू सी इन द हिली एरिया, जो हिली एरियाज होते हैं, जैसे हम कह दें जम्मू कश्मीर हो गया, या हम कह दें उत्तराखंड है, या शिमला है, या हम कह दें सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश है, यहाँ पर लोग क्या बनाते थे, पुल्स और गुल्स। पुल्स और गुल्स क्या होते हैं कि जैसे ही ऑटोमेटिकली ऊपर से पानी आता है तो उसको बड़े बड़े पत्थर लगा के एक पानी को स्टोर कर देते हैं, और वही पानी को वो बाथिंग में, ड्रिंकिंग में या दूसरे पर्पस के लिए उसको यूज़ करते हैं। इसी तरह जो राजस्थान वगैरह के एरिया है वहाँ पर वो क्या यूज़ करते हैं, दैट इज़ ओनली यूज़ ओनली फॉर दैट पर्पस, लाइक हम कह सकते हैं रेन वाटर हार्वेस्टिंग। रेन वाटर हार्वेस्टिंग में बेटा वो क्या करते हैं कि जितनी भी उनकी रूफ होती है उसमें वो पाइप जो होती है ना घर के अंदर एक टैंक बनाते हैं, और वो क्या करते हैं कि व्हेन देयर विल बी द फर्स्ट शॉवर, जब फर्स्ट शॉवर होता है तो उससे क्या करती हैं छत को क्लीन कर देते हैं, और उसके बाद जितने भी शॉवर होते हैं वो सारा पानी जो होता है उसमें स्टोर हो जाता है, जिससे क्या होता है पानी जो होता है हम उसको यूटिलाइज करते रहते हैं फॉर द डिफरेंट थिंग। एंड अनदर थिंग इज दैट इन अदर स्टेट लाइक इन मेघालय, मेघालय में जो होती है वहाँ पे काफ़ी बारिश होती है, लेकिन शिलोंग की साइड चले जाओ वहाँ पर बारिश कम होती है, तो वहाँ पर लोगों क्या करते हैं बैम्बो इरिगेशन सिस्टम को फॉलो करते हैं। बैम्बो क्या होता है कि जो बैम्बो की बड़ी बड़ी पत्ते होती हैं उसको कंबाइन करके 10 to 12 meters वो एक लंबी पाइपलाइन बना देते हैं, और उसको क्या कर देते हैं किसी स्प्रिंग के नीचे फिट कर देते हैं, जिससे पानी जो होता है वो दूसरे एरिया में जाता रहता है। इसी तरह तमिलनाडु ने भी सेम ये किया है। तमिलनाडु ने तो क्या किया, फर्स्ट गवर्नमेंट है जिसने ये कंपल्सरी कर दिया है कि ऑल द स्टेट और ऑल द पीपल दोज हु आर लिविंग इन तमिलनाडु दे शुड बी कंस्ट्रक्टेड द टैंक इन देयर हाउसेस। तो ऑल दिस थिंग वी शुड स्टडी इन दिस चैप्टर इन ए डीपली वे। तो योर होमवर्क इज दैट यू शुड रीड दिस चैप्टर। थैंक यू।